अरे वो नहीं चाहिए यार, लस्सी वाला चाहिए लो आंटी कुछ पूछिए सामने रक्षे में, तेरे से पूछो और किससे। अंकल कार्ड है? लोड है बेटा, कार्ड लोड है, कार्ड नहीं? नहीं, कार्ड नहीं, लोड है। जल्दी करो। चाय का बोले चाचा ईदू के लिए चाय मंगाओ उधर से, चाचा ईदू के लिए चाय मंगाओ। हाँ कौन? भाई नहीं बात कर, मेरे को ऐसा मसला लगाता है आज तो कितना 100 वाला चेना, 200 वाला चेना कितना वाला चेना? हाँ 50 वाला, 500 वाला, 500 वाला चने चाचा ही तू मंगवा रहा है। चाचा बोलो हम तो मंगा लेगा, फिर तेरा भोगा नहीं खोले। भाई मंगाया कितने रह जाएंगे चाचा के? मंगा ले चाय, मंगा ले। वो घर में